कई बार हमें बहुत जोर से रोना आता है पर हम रोते नहीं हैं। तब ना रोने में ना एक अजीब सा दर्द होता है। एक आंसू पहले आंख तक आता है, आंख से फिर वो आंख के किनारे तक आता है। आंख के किनारे से वो आंसू बस गिरने ही वाला होता है कि हम जैसे तैसे होठों को दांतों तले काट कर या पंजे और मुट्ठी को भींच कर या एक लंबी सांस लेकर उस आंसू को रोक लेते हैं। हम उस आंसू को गिरने नहीं देते, हम उसे अपने अंदर रखते हैं। उस आंसू को अपने अंदर रखने में ना बहुत हिम्मत लगती है।